इस छोटी सी लड़की के साथ जो हुआ वो देखकर आप लोग चौक हो जाओगे। दोस्तों ये लड़की आती है अपने पापा के पास, उसके बाद गिर जाता है और एक बुरा आदमी आकर बोलता है कि तुम्हारे हाथ पर मिट्टी लगा है, मैं साफ कर देता हूँ। उसके बाद ये बुरा आदमी धीरे धीरे इसे साफ करना शुरू कर देता है और बैंडेज भी लगा देता है। तब ये बुरा आदमी उस लड़की को एक लॉलीपॉप देता है और बुलाने की कोशिश करता है। उसके बाद एक लड़का इसे देखकर उसे वीडियो करता है और बोल रहा है कि ये कुछ गलत काम कर रहा है। नेटवर्क पर ये सब कुछ वायरल हो जाने के बाद सब लोग यहाँ पर आते हैं और इस बुरे आदमी को बहुत पीटते हैं। जब जख्मी हालत पर ये बुरा आदमी खड़ा रहता है तभी ये छोटा बच्चा आता है और बोलता है कोई दोष नहीं है, ये मुझे हेल्प कर रहा था। उसके बाद ये सब बोलने के बाद इस बुरा आदमी को छोड़ देता है। दोस्तों अगर आप होते तो क्या करते, प्लीज कमेंट करके जरूर बताना।